हेलो फ्रेंड्स, आरआरबी द्वारा एनटीपीसी ग्रेजुएट लेवल के लिए होने वाली टाइपिंग टेस्ट के संबंध में एक नया नोटिस जारी किया है, जिसमें उसने कुछ गाइडलाइंस दी है कि आपका टाइपिंग टेस्ट कितने वर्ड्स का, कितने मिनट में और आपकी मिस्टेक्स और मार्क्स को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। हम सिंपल इसके नोटिस को समझते हैं। जैसे कि पॉइंट नंबर 1 में अभ्यर्थियों को अंग्रेजी में कम से कम 300 शब्द या हिंदी में 250 शब्द टाइप करने होंगे। स्टूडेंट को टेस्ट इंग्लिश या हिंदी में टाइप करना होगा। इंग्लिश बाय डिफ़ॉल्ट के रूप में टाइपिंग टेस्ट में होगी और परीक्षा सत्र के दौरान 3 भाग होंगे। जैसे पहला कीबोर्ड से परिचित होना और 1 मिनट की टाइपिंग टेस्ट, दूसरा 30 सेकंड का ब्रेक और तीसरा 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट। जब हम मिस्टेक्स को कैलकुलेट करने की बात करें तो इसमें पॉइंट नंबर 6 में दिया है कि अपने टाइपिंग स्पीड कैसे कैलकुलेट होगी। टोटल वर्ड्स माइनस में टोटल मिस्टेक्स इनटू 10 अपॉन में टाइम। हमारी मिस्टेक्स ऐसे कैलकुलेट होगी जिससे हमारी टाइपिंग स्पीड शो की है। इनने एक एग्जांपल के माध्यम से भी हमको दर्शाया है कि हमने यदि 10 मिनट में 400 वर्ड टाइप किए हैं और उसमें टोटल 10 मिस्टेक किए हैं तो मिस्टेक में 10 का मल्टीप्लिकेशन करके टोटल मिनट यानी कि 10 मिनट में कितने वर्ड्स लिखे हैं तो इसका जो रिजल्टेंट निकल के आ रहा है वो 30 शब्द प्रति मिनट होता है। साथ ही न्यूनतम स्पीड इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी के लिए 25 वर्ड पर मिनट शो की गई है। टाइप किए गए मैटर की गलतियों को सुधारने के लिए एडिटिंग टूल के इस्तेमाल की जो अनुमति है वो नहीं होगी और ये आने वाले एनटीपीसी में टाइपिंग टेस्ट के लिए भी गाइडलाइंस जो 2025 के लिए एनटीपीसी होने वाला है उसके लिए भी यही गाइडलाइंस होने वाली है और साथ ही जो अभी एनटीपीसी का होने वाला है उसमें भी यही गाइडलाइंस है। पॉइंट नंबर 4 में है जैसा कि स्किल टेस्ट स्पीड तय करने के लिए है, इसीलिए जो अभ्यर्थी पैसेज पूरा कर चुके हैं वे टेस्ट की अवधि यानी 10 मिनट के अंदर शुरू से पैसेज को फिर से टाइप कर सकते हैं। जो अभ्यर्थी 10 मिनट में कम से कम एक बार पूरा पैसेज टाइप नहीं कर पाए हैं उन्हें अयोग्य माना जाएगा। उन अभ्यर्थियों के ट्रांसक्रिप्ट का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा जिन्होंने निर्धारित समय में अंग्रेजी में 300 शब्द या हिंदी में 250 शब्द टाइप नहीं कर पाए हैं।